दोस्तों, नया माइक खरीदने पर अगर आपको आवाज़ रिकॉर्ड करने पर बजिंग और बीपिंग की आवाज़ आ रही है, अभी मैं आपको एक सैंपल सुनाऊँगा। उस 20 सेकंड के ऑडियो को मैंने वीडियो को मैंने रिकॉर्ड किया था माइक को, जो मैंने नया माइक खरीदा है, जो आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है वो मैं सही कर दूँगा। पहले आप सैंपल को सुन लीजिए। Prove that some are two tensor of same type and order. Again on subtracting. Any contravariant of second order is of type can be expressed as sum of a symmetric. दोस्तों, ये जो आप माइक देख रहे हैं, ठीक है, इसके अंदर ये जो दो वायर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर, एक वायर ये है। थोड़ा फोकस करने की कोशिश करते हैं। कैमरा ज़्यादा जूम नहीं, मतलब फोकस नहीं कर पा रहा होगा अगर, तभी कोशिश करिए देखने की। यहाँ पे एक वायर ये है और एक वायर ये है, और यही वायर जब या तो इसमें टच हो गया होगा, इसमें देखिए, यहाँ पे ये जो आप देख रहे हैं ये मुड़ा हुआ है, यहाँ ऐसे दिखाने की कोशिश करते हैं। यही वायर देखिए यहाँ पे जब इस माइक्रोफोन में जब टच रहेगा तो आप अपना कैसे खोलेंगे वो मैं बता दूँगा कैसे खोलना है। बस यही यहाँ ऐसे इसमें ये वायर इसमें ना टच करे, ऐसा आपको थोड़ा सा दूर कर देना हल्के से। और ये दोनों वायर आपस में मुड़े हुए ना रहें, क्योंकि ये दोनों वायर जब मुड़े हुए रहते हैं तब आपस में शॉर्ट सर्किट करते हैं, इसी वजह से बजिंग जैसी आवाज़ आपको सुनाई देती है। आप देख पा रहे होंगे, अगर दिखाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। तो ये जो आप कागज़ देख रहे हैं तो मैंने बाद में लगाया है ये कागज़, जिससे कि दोनों तारों को दूर-दूर रखा जा सके। ये जैसे इस कागज़ को इन दोनों तारों के बीच में मैं भी कर दूँगा, आप देख पा रहे होंगे। करके आपको दिखाता हूँ कैसे। जैसे कि ये है, देखिए दोस्तों, ये तार इसमें भी ना टच रहे, ना आपस में टच रहे, मतलब कि इसमें भी ना टच रहे और आपस में भी मुड़ करके ना टच रहे। यही कारण होता है बस, और कोई कारण नहीं होता है। यही आपको बीच में देखिए, मैं इसे दूर-दूर कर देंगे तभी आपका सही हो जाएगा साउंड। और देखिए इसमें मैं माइक को जोड़ा हुआ हूँ फ़ोन के साथ, उसके बाद रिकॉर्ड भी कर रहा हूँ साथ में। अब इसे दूर करने के लिए बीच में मैं अंदर भी देखिए, अंदर अगर देखने की कोशिश करेंगे आप, अंदर जहाँ पर तार है, वहाँ पर भी अगर आपको दिखाएँ, तो वहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर अंदर की तरफ कागज़ को मैंने थोड़ा अच्छे तरीके से देखिए, एक तार इधर की तरफ हो गया है कागज़ की, और एक तार कागज़ की दूसरी तरफ से है। देखिए अंदर एक थोड़ा-सा ध्यान से देखने की कोशिश कर रहे होंगे, मतलब कि कुल मिला-जुला के तार टच नहीं करना चाहिए एक-दूसरे को, ये दोनों तार मुड़े हुए नहीं रहने चाहिए। तो आप भी ऐसे ही करिएगा। छोटा-सा कागज़ ले लेकर, कागज़ मतलब जो अखबार होता है आपके घर पेपर आता होगा, न्यूज़पेपर, उसका एक टुकड़ा मैंने लगाया है और इसे थोड़ा हल्के-हल्के हाथों से इसे इसके बीच में लगा देना है, जिससे कि ये दोनों तार आप एक-दूसरे से दूर हो जाएँ। देखिए मैं तो दोस्तों, जैसा कि आप ये देख रहे होंगे, तो ये जो होता है ये अंदर ऐसे रखा हुआ होता है। इसे ऐसे हल्का-हल्का ठोक करके आप बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है? ये मैं बता देता हूँ, क्योंकि एक बार लगा दूँगा तो फिर बता कैसे पाऊँगा। ये जो छोटा-सा देख रहे हैं ये अंदर रखा हुआ रहता है, ऊपर से इसे थोड़ा-सा हल्का-सा बाहर की तरफ सरने पर ये बाहर आ जाएगा। और इस तार को देखिए मैं लगाने की किस प्रकार से कोशिश कर रहा हूँ। आप बहुत आराम से करिएगा, क्योंकि ये बहुत नाज़ुक तार होता है, टूट जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। देखिए किस तरह से लग गया है। देखिए दोनों तार किस तरह से दूर हो गए हैं अब। ये इनके बीच में कागज़ आ गया है, और थोड़ा-सा कोशिश करता हूँ लग जाए। आप इसके लिए थोड़ा-सा पेन का यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आसानी से आपका काम हो जाए। कागज़ बड़ा हो तो कागज़ को छोटा कर लीजिएगा। मेरा कागज़ बड़ा है, अब इसे छोटा कैसे करें? कागज़ को छोटा करने के लिए सबसे बढ़िया तरीका है, नेल कटर से आप इसे छोटा कर लीजिएगा, या फिर कैंची की सहायता से, छोटी वाली कैंची से। देखिएगा तार ना कट जाए इसी के साथ-साथ। देखिए मैंने इसे छोटा कर दिया है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। अब इसके साथ मैं इसे थोड़ा-सा अंदर लगा करके, जो कागज़ काट के निकालना उसको निकाल दें पहले, इसे अंदर लगा दें। जहाँ-जहाँ फँस रहा है वहाँ पहले ऊपर करें, जैसे यहाँ पे फँस रहा है यहाँ पे, तो इस तार को इसे ऊपर उठा दें, कागज़ को यहाँ पे नीचे कर दें। तार तो नहीं ऊपर उठा, लेकिन कागज़ नीचे करके तार को ऐसे कर दें। अब देखिए आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे भी ये तार कागज़ के ऊपर से आ गया है, ठीक है? ठीक है? और दूसरी तरफ फिर से इसे फिर से सही कर देंगे। दूसरी तरफ से भी देखिए, मतलब इधर से भी, मतलब दोनों तरफ से आप देख पा रहे होंगे, दोनों तरफ से कागज़ से ये सेपरेट हो गया है। अब चाहे तो कागज़ को एक तरफ मोड़ भी दें, जिससे कि सेपरेशन बना रहे अच्छी तरीके से। इसके लिए आप चिमटी का भी उपयोग कर सकते हैं, या फिर हल्का-सा टेप लेकर के, टेप जो होता है हमारे घरों में, सेलो टेप की मदद से इसे चिपका दीजिए, जिससे कि ये हिले-डुले नहीं। देखिए मैं किस प्रकार से कर रहा हूँ, आप देख पा रहे होंगे। ये माइक बिल्कुल नया था, ठीक है? इसमें बस यही दिक्कत थी। कुछ अब इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आप कोशिश करिए थोड़ा अच्छे से लगा दीजिएगा। मैं भी कोशिश कर रहा हूँ अच्छे से लगा पाऊँ इसमें, जितना भी लगा पा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, एक तरफ से देखिए मैंने लगा दिया, दूसरी तरफ से अगर नहीं भी लगाएँगे तब भी आपका काम चल जाएगा। देखिए यहाँ से इस तरफ से कागज़ जो है, यहाँ पर आप देख पाएँगे अगर, तो यहाँ पर भी अगर आप चाहें तो टेप लगा सकते हैं। तो जैसे कि ये हिलेगा-डुलेगा नहीं, एक जगह स्थिर हो जाएगा। मैंने लगा दिया है, और एक्स्ट्रा जो रहेगा टेप उसे आप रहने भी दे सकते हैं, या फिर मैं तो काट दूँगा, जिससे कि सही से बंद भी हो जाएगा ना। तो इसे काट देते हैं एक्स्ट्रा टेप को। इस टेप में कोई ताकत नहीं, नया टेप लगाता हूँ। मतलब कि आपको डायरेक्ट टेप नहीं लगा देना, पहले कागज़ लगा लीजिएगा, तब टेप लगाइएगा, तो आपको ज़्यादा सही पड़ेगा। यही तरीका है अच्छा वाला। देखिए मैंने टेप अब काट लिया अच्छे तरीके से, दूसरा टेप का टुकड़ा, सारे टुकड़ा रखा हुआ, टुकड़ा तो थोड़ा-सा यूज़लेस था। ठीक है? देखिए इसको मैंने लगा दिया है। बस इसे इसी तरह से देखिए, इस पर थोड़ा-सा इसी तरीके से कर देंगे जिससे चिपक जाएगा। अब आप माइक्रोफ़ोन को अंदर डाल सकते हैं। ये अगर किनारे का काट पाइए तो काट दीजिएगा, जो जो टेप निकला हुआ है ये सब।
कोशिश करिएगा आराम से करने का, क्योंकि ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं। देखिए इस तरह से मैंने इसे कर दिया है एक तरफ से, और ये दूसरी तरफ से भी हो गया है। ठीक है, अब इसे अंदर रखने की कोशिश करिए, आराम से अंदर कर दीजिए इस माइक्रोफोन को। ठीक है, अब इसे अंदर करने के बाद देखिए दोस्तों, ये जैसा कि आप देख रहे हैं, ये माइक्रोफोन आप जब नया-नया आपका मान लीजिए नहीं काम आवाज़ सही से नहीं दे रहा है, ठीक है? इसी तरह का रहेगा। अब तो मैंने सेटअप करके थोड़ा-सा सेटअप करने के बाद ये थोड़ा और ये मतलब कि हो गया है, बंद हो गया अच्छे से, तो मतलब नहीं निकलेगा, ऐसे थोड़ा ठोकने पर ये बाहर आ जाएगा। मैं हल्के से कर रहा हूँ जिससे कि बाहर ना निकले, ज़्यादा तेज़ करूँगा तो फिर से माइक्रोफोन जो है ये काला वाला टुकड़ा, जो आप काला वाला देख रहे हैं ये फिर से बाहर आ जाएगा। तो अब इसके ऊपर कैसे लगा लगा हुआ था वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है? देखिए दोस्तों, इसके अंदर ये एक स्प्रिंग लगा हुआ रहता है ऐसे, ठीक है? और इसी की मदद से दबाया जाएगा अंदर। तो पहले तो इसे थोड़ा-सा और अंदर दबा देते हैं। इसे अंदर दबाने के लिए आप ज़्यादा प्रेशर ना दें। एक इस तरह का जो 3 रुपए वाला पेन होता है उसे इसी के ढक्कन की मदद से इसे हल्का सा दबा दीजिए, ठीक है? क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं, यहाँ पे इसे एक तरह का ये फ़िल्टर होता है जो आवाज़ को फ़िल्टर करता है। इसे पॉप फ़िल्टर कहते हैं, अलग से भी मिलता है। इसे भी ऊपर से कसना पड़ेगा। खैर ये तो लगा हुआ है ताकि माइक्रोफ़ोन गिरे ना बाहर। तो सबसे पहले हम स्प्रिंग को लगा देंगे इसमें। देखिए, इसमें स्प्रिंग को इस तरह से रख देंगे, और स्प्रिंग को रखने के बाद ये ऊपर से इसे ऐसे प्रेस करके देखिए इसे घुमा करके इस तरह से देख पा रहे होंगे आप। देखिए, इस तरह से घुमा देंगे तो ये बंद हो जाएगा, देखिए। अब इसके ऊपर एक और लगा रहता है, इसके ऊपर ये लगा रहता है जो कि आवाज़ को फ़िल्टर करता है, ये भी लगा दीजिएगा। और इसके बाद एक क्लिप लगा रहता है कॉलर में लगाने के लिए, वो देखिए ये है। इसे आप यहाँ पे ऐसे लगा दीजिएगा। इस तरह से आप खोल भी सकते हैं पूरा, और कोई भी प्रश्न आपको पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और ये आवाज़ मैं इसी माइक से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बनाता हूँ, वीडियो बना रहा हूँ, रिकॉर्ड हुआ है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। देखिए दोस्तों, इसे मैंने दूर कर दिया है, ठीक है? एक तार इधर खींच दिया है, मतलब दोनों तार सटे नहीं हैं यहाँ पर, इस तरह से देख सकते हैं। और अंदर भी आप देख पा रहे हैं, अंदर भी अगर आप देखेंगे इसके तो भी अंदर भी देखिए तार को मैंने दूर कर दिया है। आपको भी इसी तरह से कर देना है। देखिए इसके अंदर इन दोनों तारों को काफ़ी दूरी पर मैंने कर दिया है, एक तार इधर और एक तार इधर, और ऊपर भी। और इसे ऐसे बंद करिएगा कि दोनों तार सटने ना पाए।